वॉशरूम आया तो वॉशरूम में जाओ ना भाई। अरे हाय गाइस, दिस इज काजी एंड वेलकम बैक टू माय चैनल भेजा फ्राई। दोस्तों, आज मैंने किया है फार्ट प्रैंक, जिसमें मजे मजे के आए हैं रिएक्शन। पेट मेरा बहुत खराब है, लोगों को बनाना है पागल। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसको मैक्सिमम लाइक और शेयर कीजिएगा और देखते रहिएगा भेजा फ्राई। तो वीडियो करते हैं स्टार्ट और मिलते हैं अगले वीडियो में। यार यहाँ तो एड्रेस पता ही नहीं है किसी को, एड्रेस ही नहीं पता किसी को यार। अब मैं बताओ वॉशरूम का, अच्छा वॉशरूम है यार उस्ताद, वॉशरूम का एड्रेस बता दो। वॉशरूम कहाँ है? वहाँ है, वहाँ नहीं बैठे मैं यार दोस्त। यार ये एड्रेस बता दो, ये कहाँ का है यार? ये सदर वाली साइड का है और इसके लिए आपको जाना पड़ेगा। मेन रोड से निकल जाओ। थैंक यू मेरे भाई। पता नहीं कौन सी तुमने गुलाब जामुन खिला दिए हैं। सुबह से जो ना मेरा पेट बड़ा ख़राब हो रहा है। पेट खराब है। तुमने क्या खिला दिया? तुम्हारी अम्मी ने कल चूरन खिला दिया मुझे पेट के दर्द का। पेट खराब हो रहा है मेरा। मजाक कर रहा है। मेरे साथ मसला नहीं है, मेरे पेट के साथ मसला है। पेचिश हो रही है, पेचिश। यार अब पार्क में बंदा ना पा दे तो कहाँ पा दे? आप ये बताओ, मुझे जगह बता दो, हम वहाँ जाके पाद लेंगे। कहाँ जा रहे हो? हेलो भाईजान, कहाँ जा रहे हो भाईजान? यार पेट हो रहा खराब, पेट खराब हो रहा है। बिरयानी खा ली थी रात में, फंक्शन में गया था, पता नहीं क्या। यार पादू भी नहीं क्या? अब मैं पाद आ रहा तो मैं क्या करूं यार? वॉशरूम आया तो वॉशरूम में जाओ ना भाई। अरे यार पेट खराब हो रहा है। खराब कर रहे हो यार। भाई क्या हुआ? पेट खराब हो रहा है, पेट खराब हो रहा है यार।
वॉशरूम बता दो यार। हकना कहीं और। कहाँ हगूं? इस मुंह पे नहीं हक दूं? ये मुंह पे नहीं हक दूं? तो मेरे पे आओ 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 यार बता दो यार, आओ वॉशरूम मेरे पे वॉशरूम बता दो।